गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास 4, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड हेल्थी। सो वेलकम बैक टू योर ईवीएस क्लास स्टूडेंट। टुडे डेट इज 19 फरवरी 2021 एंड आई एम टीचिंग यू चैप्टर नंबर 13। नेम ऑफ द चैप्टर इज आवर कम्युनिटी। Name of the chapter is our community. So let do little recapitulation. What we have done in the previous video. So student, in the previous video, after completing the explanation, we have started the book exercises of the chapter, and question number A. Tick the correct option, we have already completed. Now let start with question number B. Fill in the blanks, and first question we have already completed in the book. So we will start with question number 2. Fill in the blanks. So question number two, every society every society needs some basic So student, every society needs some basic dash to make their lives better. See where the people are living. So we need some basic facilities so that our life is better. For example, some basic facilities like school for the children, bank where we can kept our money and precious things safe, post office services, park, hospital, police station, market, picture halls, or you can say malls. So if these types of facilities are in our neighborhood, then our life is easier and comfortable. Even transport facility also. Is it clear? Because children will go to the school. For children, we need a school. So many people are living in a community. Many times people become sick. So where they will go? They will go to the hospital.
okay. So and if there is to maintain the law in the area where we are living, so we also need a police station, and to kept our money and precious things safe, we also need bank. So these are the basic facility, and for day to day life we buy many things for the daily use, like fruits, fresh fruits, vegetables, milk, bread. So these things we will get from the market. So every society needs some basic facilities to make their lives better. Hum jahan bhi reh rahe hain, hamare neighborhood mein, if all these types of facilities are available, ठीक है बेटा, हम जहाँ भी रह रहे हैं हमारे नेबरहुड में ये सारी फैसिलिटीज़ हैं, सो इट मीन्स डैट वी आर लिविंग अ कम्फर्टेबल लाइफ. सो एवरी नेबरहुड नीड सच टाइप्स ऑफ ए बेसिक फैसिलिटीज. Question number 3. People living in community. People living in communities dash with each other as they do in a family. So people living in community dash with each other as they do in a family. So what we do? We cooperate. See, as a family, maybe there are 4 or 5 members in your family. So we help each other. हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं ना, आपस में कॉपरेट करते हैं ना. इन द सेम मैनर मैनी फैमिलीज आर लिविंग इन द कम्युनिटी. ठीक है, सो इन द सेम मैनर मैनी फैमिलीज आर लिविंग इन द कम्युनिटी. सो एट द टाइम ऑफ सेलिब्रेशन और एट द टाइम इफ समवन इज सिक और ड्यू टू एनी रीजन, वी कॉपरेट और यू कैन से वी हेल्प ईच अदर. ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल और मैंने आप लोग को लेसन में पढ़ाते समय बताया था. फॉर एग्जाम्पल, इफ सम एल्डरली पर्सन लिविंग इन योर नेबरहुड एंड हु इज अलोन, सो हाउ कैन यू हेल्प दैट पर्सन? बाई ब्रिंगिंग ईटिंग आइटम्स फ्रॉम द मार्केट, या ब्रिंगिंग eatable items from the market or provide, or you can also help them by taking them to the hospital, bring the medicines time to time,
every member of the society can go and watch that elderly person. ठीक है, टाइम टू टाइम. अब एक पर्सन तो सारा दिन नहीं ना वहाँ बैठ सकता, तो हम लोग टाइम टू टाइम वी कैन गो टू हिज होम टू लुक आफ्टर हिम. इन दिस मैनर ऑल्सो वी कैन हेल्प हिम. ओके, सो व्हेन वी आर लिविंग इन द कम्युनिटी, सो मैनी टाइम्स वी शुड, when we are living in the community then we should cooperate with each other. हमें आपस में एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए. हो सकता है आपको भी कभी कोई हेल्प की जरूरत पड़ जाए तो आपका नेबर कर दे. ठीक है, इसलिए हमें अपने नेबर्स के संग पोलाइटली रहना चाहिए और we should cooperate with each other. क्वेश्चन नंबर 3. नाउ let's start with question number 4. The dash club in school looks after the the health of the people. So what was the name of the club? Health and hygiene. Okay, so the dash club in school looked after the health of the people, that is health and hygiene. ठीक है, अब देखो, even in this the school has involved the children so that they can motivate the people to keep their surrounding clean and even how they maintain their own personal hygiene. Is it clear? So because हम fit और healthy तभी रह सकते हैं बेटा जब हमारे house, आपकी मम्मी लोग house बिल्कुल neat and clean रखते हैं. ठीक है, so that you are fit and healthy. But all the time we are not in the house. Many times we have to go out in our surroundings due to different reasons. हो सकता है आपके मम्मी पापा वर्किंग में हो तो जॉब के लिए जाते होंगे जॉब वाली प्लेस में, आप स्टूडेंट हो तो आप 5 to 6 आवर स्कूल आते हो. सो ड्यू टू वेरियस रीजन वी हैव टू गो आउट फ्रॉम आवर हाउस इन आवर सराउंडिंग्स एंड इफ आवर सराउंडिंग्स आर नॉट क्लीन देन इट इज पॉसिबल डैट वी आर फिट एंड हेल्थी. सो आंसर इज नो. सो इन दिस the community services they also involve the children of the school so that they can motivate or they can tell the people why we have to kept our surroundings clean. क्योंकि ये जो garbage होता है ना, जो कूड़ा करकट होता है, ठीक है, ये जितने भी dead plants animals हैं इनको खाने वाले सब decomposers होते हैं, germs होते हैं ये. ठीक है, ठीक, ये सारे डिकम्पोजर हैं, इनका भोजन ही, दे ईट डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स. ठीक है, तो जहाँ भी कूड़ा करकट ग्रीन पेड़ है या कोई एनिमल डेथ कर गया तो ये सब क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है. बिकॉज माइक्रो इसलिए इनको बोलते हैं कि वी आर अनेबल टू सी देम विद आवर नेकेड आइज, हम इनमें अपनी आँखों से नहीं देख सकते. टू सी देम, टू स्टडी देम विद द हेल्प ऑफ द माइक्रोस्कोप हम इन्हें देख सकते हैं. ठीक है, तो अब देखो, अगर आपकी सराउंडिंग्स क्लीन नहीं होगी
गार्बेज पड़ा होगा चारों तरफ, तो यहाँ क्या पे होंगे, बहुत से जम्स होंगे। अब ये जम्स कैसे आएंगे आपके पास, बिकॉज इन गार्बेज इन डर्टी प्लेसेस पे हाउस फ्लाइज समझते हो ना, मक्खियाँ ये बैठती हैं, क्योंकि ये वहाँ पे क्या देती हैं, दे ले द एग्स, अंडे देती हैं, ठीक है। तब ये जम्स उनके बॉडी में स्टिक होके कैरी करके जम्स को ले आती हैं। एंड इफ द हाउस फ्लाई सिट ऑन द फूड विच यू आर ईटिंग, ठीक है, आप उस फूड पे अगर वो बैठती है जो आप ईट कर रहे हो, तो उस फूड में भी बहुत सा जम्स आ जाएगा। और मैंने ऑलरेडी बताया कि जम्स इतने स्मॉल होते हैं कि हमें अपनी आंखों से नेकेड आई से नहीं दिखते। एंड इफ वी यू ईट दैट कंटेमिनेटेड फूड मीन्स जो खराब हो गया है, दूषित, ठीक है, तो अगर आप ये कंटेमिनेटेड या इन्फेक्टेड फूड अगर खा लेते हो, तो यू विल सफर विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीजेस। एंड इन द सेम मैनर इफ देयर इज ए स्टैग्नेंट वाटर इन योर सराउंडिंग, सो दिस वाटर इज अ वेरी फेवरेबल कंडीशन और सुटेबल कंडीशन फॉर द ब्रीडिंग ऑफ द मॉस्किटो, ठीक है, तो मॉस्किटो की ब्रीडिंग प्लेसेस होती हैं स्टैग्नेंट वाटर, ठीक है। तो और आप लोगों को पता है कि मॉस्किटो के बाइट से वी आर सफरिंग फ्रॉम डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीजेस लाइक मलेरिया, डेंगू, ये सब कैसे होता है, मॉस्किटो की बाइट से होता है, इज इट क्लियर। तो वाई वी शुड कैप्ट आवर सराउंडिंग क्लीन, द स्टूडेंट कैन मोटिवेट द पीपल एंड इवन अबाउट देयर ओन पर्सनल हाइजीन ऑल्सो, कि इन द मॉर्निंग डेली वी हैव टू ब्रश आवर टीथ 2 times इन द मॉर्निंग बिफोर स्लीपिंग, डेली टेक द बाथ एंड ट्रिम योर नेल्स, क्योंकि बेटा जब आप लोग ग्राउंड में खेलते हो ना, हमारे नेल्स बड़े बड़े होते हैं, तो वेन वी टच द थिंग्स, या हम कहीं खेल रहे हैं, सारा आपको भी ध्यान देना, आपके नेल्स के आगे पूरा ब्लैक ब्लैक दिखता है, ये क्या है, पूरी गंदगी है, ये भी जम्स कैरी करते हैं, क्योंकि जम्स एवरीवेयर है इन द आवर सराउंडिंग, ये एयर में भी हैं, वाटर में भी हैं, सॉइल में भी हैं, सारी जगहों पर हैं जी जम्स, ठीक है। क्यों, आज देखो COVID-19 में हम मास्क क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि COVID-19 के वायरस एयर में भी हैं, और हम ह्यूमन बींग्स हैं, वी ब्रीथ, हम सांस लेते हैं, ठीक है ना, हम ह्यूमन बींग्स हैं, वी ब्रीथ, और हम क्या ब्रीथ जब करेंगे, और जब ये एयर में इसके जम्स होंगे, तो एट द टाइम ऑफ ब्रीथिंग दे इंटर इनसाइड आवर बॉडी, तभी तो हम लोग मास्क वेयर कर रहे हैं। सो जम्स एवरीवेयर होते हैं। अब जैसे मॉस्किटोज हैं, ठीक है, हाउस फ्लाइज हैं, ये क्या करते हैं, हाउस फ्लाइज क्या कर रही है, कॉकरोच क्या कर रहे हैं, ये इनको जम्स को कैरी करने का काम कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हाउस फ्लाइज दे ऑलवेज सिट ऑन द गार्बेज, गंदगी में बैठती हैं, एंड ह्यूमन फेसेस एंड एनिमल फेसेस, जो आप लोग जानवर भी पॉटी करते हैं, ह्यूमन बींग्स भी करते हैं, ऐसी गंदी जगहों पर ये बैठती हैं, ठीक है। तो जम्स इनके पैरों में, हाथ में, बॉडी में स्टिक होके आ जाते हैं, एंड व्हेन दे सिट ऑन द आवर फूड वो पूरा कंटेमिनेटेड होता है, उसमें जम्स आ जाते हैं, और बाई चांस हम लोग खा जाते हैं तो हम बीमार पड़ जाते हैं, क्योंकि जम्स इतने स्मॉल हैं, वी आर अनेबल टू सी दैट, ठीक है। इसलिए हमें अपनी सराउंडिंग्स को नीट एंड क्लीन रखना चाहिए, ठीक है, इसलिए हमें अपनी सराउंडिंग्स को नीट एंड क्लीन रखना चाहिए। तो ये तो बताया हाइजीन वाला, ट्रिम या नेल्स, नेल्स में बहुत, क्योंकि आप सोचते हो कि हम हैंड वॉश करके खा रहे हैं, अरे हैंड वॉश कर गया, नेल्स तो आपके बिल्कुल डर्टी है ना, तो भी आपके बॉडी में जम्स जा सकते हैं। एंड बिफोर ईटिंग द फूड एंड आफ्टर ईटिंग द फूड प्लीज वॉश योर हैंड विद द सोप, ठीक है। एंड वेन एवर यू आर गोइंग फॉर द वॉशरूम और टॉयलेट प्लीज वॉश योर हैंड, एंड आफ्टर टेकिंग ए बाथ ऑलवेज वेयर क्लीन क्लोथ्स, इज इट क्लियर, ऑलवेज वेयर क्लीन क्लोथ्स। सो दीज आर द वेज हाउ वी कैन ऑल्सो मेंटेन आवर पर्सनल हाइजीन ऑल्सो, ये वो मैथड है जिससे हम अपने पर्सनल हाइजीन को भी मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। सो द हेल्थ एंड हाइजीन क्लब इन स्कूल लुक आफ्टर द हेल्थ ऑफ द पीपल,
Now next is fifth is one is Dara Daras. Daras means resident welfare association. जहाँ भी आप रहते हो आप देखते होगे सारी कॉलोनीज़ के अलग अलग नाम हैं, तो अपने अपने कॉलोनीज़ में सब में एक सोसाइटीज़ होती हैं, कमेटीज़ होते हैं, ऑफिस वेरियर्स होते हैं, एंड ड्यूटीज़ आर डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग दीज एंड दे वर्क फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल हु आर लिविंग इन दैट एरिया. इज इट क्लियर? सो द रा मेंटेन द रा मेंटेन maintain the dash of the colony. So what is the, this is one of the duty of the RA. RA बहुत से काम करता है लेकिन dash maintain the RA maintain the dash of the colony. So answer is part. सिर्फ RA का यही काम नहीं है, और भी काम है, लेकिन this is one of the duty of the RA to maintain the park of the colony. Is it clear? So now after completing, let us start with question number C. State weather the statement is true or false. State whether the statement is true or false. First question, the government organization, the government organization the government organizations are the only ones who look after the after the welfare of the people. ठीक है, तो बेटा गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यस दे वर्क फॉर द वेलफेयर ऑफ द ऑल द सिटीजन ऑफ आवर कंट्री, बट स्टूडेंट इट इज नॉट पॉसिबल फॉर द गवर्नमेंट टू फुलफिल ऑल द नीड्स ऑफ द सिटीजन. सो दे हैव ऑल्सो इन्वॉल्व सम एनजीओस, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन which work for the welfare of the people, and they look after the health, education, woman employment, child education. Time to time they arrange
blood donation camps are also arranged. So these are the work which is done by these NGOs. So yes, the government work for the welfare of the all the people or all the citizen of our country, but it is not possible for the government to fulfill all the needs of the people. So there are some NGOs, non-government organization, they also work for the welfare of the people. So this is a false statement, because here it is given, क्योंकि इसमें दिया है कि लोगों के वेलफेयर का काम सिर्फ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन करती हैं. गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन करती हैं, दैट इज ट्रू, बट सिर्फ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ही नहीं करती हैं, और भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिन्हें एनजीओस बोलते हैं. इज इट क्लियर? दैट इज द रीजन दिस इज फॉल्स स्टेटमेंट. क्वेश्चन नंबर टू, द रा द रास ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज सोशल फंक्शंस in the country. So firstly, understand student, what is RA? RA is a resident welfare association. ठीक है, RA is a Residence Welfare Association. So अब देखो, मैंने तुम लोग को बताया था, a group of people living together in a particular area, that is known as a community. ठीक है, a group of people है, particular area में रह रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग community बोलते हैं. ठीक है, आप शहरों में देखोगे, सिटीज में देखोगे, डिफरेंट कॉलोनीज होती हैं, तो हर कॉलोनीज की अपनी राज होती हैं. रा मीन्स रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन. ये देयर ड्यूटी इज टू, दे डू वर्क फॉर द वेलफेयर ऑफ द कॉलोनी, एंड फ्रॉम द मेंबर्स आर आल्सो इलेक्टेड फ्रॉम द पीपल लिविंग इन दैट कॉलोनीज. उस कॉलोनी में जितने पीपल लोग रह रहे हैं, उन्हीं में से आपस में मेंबर सेलेक्ट होते हैं, ऑफिस वेरियर्स जिनमें बोला जाता है, एंड ड्यूटीज आर डिवाइडेड एंड ऑल द पीपल वर्क टुगेदर फॉर द वेलफेयर ऑफ द कॉलोनी. सो हियर द रा ऑर्गेनाइज सोशल फंक्शन इन द कंट्री. नो, दिस इज ए फॉल्स स्टेटमेंट, क्योंकि रा क्या है, रा है रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन. ठीक है, सोशल फंक्शन वो लोग कराते हैं, लेकिन मेलास भी लगाते हैं, एंटरटेनमेंट का भी काम करते हैं, बट दिस इज फॉर द कम्युनिटी, अलग अलग कम्युनिटी में होता है, ये नहीं कि पूरी कंट्री में करा रहे हैं. ठीक है, सो दिस इज ए फॉल्स स्टेटमेंट. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सम ऑफ आवर बेसिक सर्विसेज और नीड आर क्लीन सराउंडिंग एंड प्योर ड्रिंकिंग वाटर. ठीक है, सो आवर सराउंडिंग्स आर क्लीन होंगी तभी हम फिट और हेल्दी हो सकते हैं. ठीक है, और क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, अगर हम कंटेमिनेटेड दूषित डर्टी वाटर ड्रिंक कर रहे हैं, then also we will suffer from different types of diseases. Okay, next question we will continue in the next video. Thank you student.